Hello, I welcome you all once again to my channel Explore Education. I am Dr. Rashmi Singh, Assistant Professor, Department of Education, SS Khanna Girls Ready College, University of Allahabad. And nowadays I am discussing over the issues of inclusive education, in which today I am going to discuss Rehabilitation Council of India, RCI. Okay, and the lecture will be in bilingual mode and it must be useful for your various competitive teaching examinations as well as for your general and professional BA and MA, BA, and MA courses respectively. Okay, so let's start. First of all, what is RCI? Bharatiya Punarvas Parishad, Hindi mein bole to, or Rehabilitation Council of India in English. Ye hai kya? A statutory body of Ministry of Social Justice and Empowerment. Yani ki aapka jo samajik nyay evam empowerment ka jo mantralay hai, uske antargat ye aati hai sanstha ya parishad aati hai. The Rehabilitation Council of India was set up a registered society in 1986. On September 1992, the RCI Act was enacted by Parliament and it became a statutory body on 22nd June 1993. It was registered in 1986, it was passed in 1992 and in 1993 it was. The Act was amended by Parliament in 2000 to make it more broad-based. इसको 2000 में फिर से amend किया गया, संशोधन किया गया इसका, और फिर इसको थोड़ा सा और बृहद स्तरीय बनाया गया. The mandate given to RCI is to regulate and monitor services given to persons with disability, to standardize syllabus and to maintain a central rehabilitation register of all qualified professionals and personnel working in the field of rehabilitation and special education. मतलब क्या चीज है जो आरसीआई के लिए मैंडेटरी है, उसको करना ही करना है, उसको नियंत्रित करना है, उसको मॉनिटर करना है, उसको देखना है, वो सर्विसेज जो दी जा रही है किसको, जो भी विसंगति ग्रस्त व्यक्ति हैं उनको, और जो इनको पढ़ाने लिखाने का सिलेबस है उसको स्टैंडर्डाइज करना है. इसके साथ साथ इसको बनाना है एक CRR, एक सेंट्रल रिहैबिलिटेशन रजिस्टर मेंटेन करना है, जिसमें कि जितने भी क्वालिफाइड प्रोफेशनल्स और लोग पुनर्वास और विशिष्ट शिक्षा के क्षेत्र में कार्य कर रहे हैं उन सब का एक रजिस्टर इसको मेंटेन करना है. किसको? आरसीआई को. ये मैंडेटरी है, इसके लिए करना ही करना है. ओके, विजन अगर देखा जाए इसका, तो आरसीआई का क्या है, मतलब कि किस लक्ष्य के लिए ये काम करता है, विजन जो दूर दृष्टि में ये क्या देखता है कि ये क्या कर पाएगा या क्या करना चाहिए. A facilitative environment reflective of convergent effort fostering the highest standards in human resource development in the disability sector for the singular and ultimate purpose of providing the best quality of education, training and composite rehabilitation services to persons with disabilities, jinko ab divyangjan kaha jata hai, based on the paradigm of human rights and on the principles of inclusion. Dekhi, samaveshi ke jo niyam hai, jo manavadhikaron ke niyam hai, उनके हिसाब से उस पैराडाइम पे बेस्ड एक फैसिलिटेटिव एनवायरनमेंट का ये विजन रखता है आरसीआई, कि हम एक ऐसा वातावरण प्रोवाइड कर सकेंगे जिसमें कि डिसेबिलिटी सेक्टर में हम हाईएस्ट स्टैंडर्ड प्रोवाइड कर सकें, उनको बेस्ट क्वालिटी ऑफ एजुकेशन दे सकें, उनको प्रशिक्षण दे सकें, उनको रिहैबिलिटेशन सर्विसेज दे सकें. ऐसा ये विजन लेकर आरसीआई काम करता है, जो कि बेस्ड किस पे होगा, समावेशी के सिद्धांतों पर, मानवाधिकारों के सिद्धांत. मिशन क्या है इसका, कैसे करेगा ये सब? टू इंश्योर द हाईएस्ट क्वालिटी ऑफ इमर्जिंग रिहैबिलिटेशन प्रोफेशनल्स थ्रू कॉम्पिटेंसी बेस्ड करिकुलम व्हिच एड्रेसेस द लाइफ साइकिल नीड्स ऑफ पर्संस विद डिसेबिलिटीज इन कंटेम्पररी इंडिया. वो कह रहा है कि हम मतलब एकदम गुणवत्तापूर्ण रिहैबिलिटेशन प्रोवाइड करेंगे किसके थ्रू, कॉम्पिटेंसी बेस्ड करिकुलम के थ्रू. यानी कि जो करिकुलम होगा इनको पढ़ाने लिखाने का, वो एकदम कॉम्पिटेंसी बेस्ड होना चाहिए. टू प्रमोट द हाईएस्ट अटेनेबल स्टैंडर्ड्स इन डेवलपमेंट ऑफ ह्यूमन एंड मटेरियल रिसोर्सेज towards preparation and delivery of composite services in education, training, rehabilitation, skilling, research and technology. यानी शिक्षा के क्षेत्र में, प्रशिक्षण के क्षेत्र में, पुनर्वास के क्षेत्र में, कौशल के क्षेत्र में, अनुसंधान के क्षेत्र में और तकनीकी के क्षेत्र में हमको बेस्ट इनको ह्यूमन और मटेरियल रिसोर्सेज प्रोवाइड करना है. हाईएस्ट अटेनेबल स्टैंडर्ड्स मतलब जितना आप पा सकें.
to prepare professionals who will respect the rights, dignity, autonomy, confidentiality and cultural diversity of persons with disabilities. इस तरीके के professionals तैयार करना करना चाहता है RCI, उसका mission है कि वो करे जो कि respect कर सकें, आदर कर सकें जो persons with disabilities है, जो भी CWSN है, child with special need है, PWD है, persons with disabilities, उनके अधिकारों का, उनका सम्मान हो, उनकी स्वायत्तता का, उनकी confidentiality का, और जो cultural diversity, जो विभिन्नता है, जो सांस्कृतिक विभिन्नता वो रखते हैं, उसका सम्मान कर सके, ऐसे professionals तैयार करना. और to promote the training of rehabilitation professionals in unserved and underserved areas of the country. देश के वो हिस्से जो अभी तक जिन पे इस तरीके की सेवाएं नहीं पहुंची हैं या बहुत कम पहुंची हैं, वहां पे rehabilitation professionals की training को promotion देना. और to ensure that the current focus is on training in cross disability inclusion and multi-sectoral convergence, which lead persons with disabilities to live independently, confidentially होना चाहिए था, and productively in their own community. वो कह रहा है कि हम इस तरीके की ट्रेनिंग प्रोवाइड कर सके जिससे कि जो पीडब्ल्यूडी है, पर्संस विद डिसेबिलिटीज है, वो आत्मनिर्भर होके, मतलब अपने आप कॉन्फिडेंशियल तरीके से अगर वो चाहते हैं तो, और प्रोडक्टिवली, मतलब कुछ वो उत्पादित भी कर सकें, अपने अपने समुदायों में इस तरह से रह सकें. और UNCRPD, देखिए UNCRPD का क्या रोल है, क्या है UNCRPD? By signing and ratifying United Nations Convention on the Rights of Persons with Disabilities, जब भारत ने साइन किया, India has committed itself to harmonize all the domestic laws, including the RCIA. तो इंडिया ने मतलब कमिट किया कि जितनी भी लॉ बनेंगे, जितनी भी लॉ बनाएगा सरकार बनाएगी, उन सब में RCIA एक्ट का ध्यान रखा जाएगा. The convention has brought the inclusion of persons with disabilities to the center stage need to implement the provisions of the convention in its true spirit. यानी कि कोई भी नियम आप बनाएंगे तो आप उसमें दिव्यांगजन का ध्यान रखेंगे. अकॉर्डिंग टू सिलेबस ऑफ द वेरियस डिसेबिलिटी रिहैबिलिटेशन कोर्सेज डेवलप्ड एंड स्टैंडर्डाइज्ड बाय आरसीआई आर बीइंग कंटीन्यूअसली रिवाइज्ड सो एज टू मीट द रिक्वायरमेंट ऑफ द रेलेवेंट प्रोविजन इन यूएनसीआरपीडी. यानी कि उस कन्वेंशन में जो जो बातें की गई उसके हिसाब से आपको सिलेबस को अपडेट करना है. विद द इम्प्लीमेंटेशन ऑफ द राइट, हम लोगों ने बात कर ली है पीडब्ल्यूडी एक्ट की, तो उसमें आपने पाया कि पहले 1995 में बना था, फिर जो राइट्स ऑफ पर्सन्स विद डिसेबिलिटीज आ गया 2016 में, उसमें डिसेबिलिटी 7 से बढ़कर 21 हो गई. तो ये जो जो कैटेगरीज ऑफ डिसेबिलिटीज उस एक्ट में नोटिफाइड है उन सबके लिए काम करना है. ठीक है, ऑब्जेक्टिव्स क्या है इसके, क्या उद्देश्य है? To establish guidelines for training policies and programs in the field of disability rehabilitation. मतलब मान के चलिए कि विसंग जितने भी disabled हैं उनके पुनर्वास के लिए जो भी policy और program बनाते हैं, बनाए जाते हैं, उन सबकी guideline RCI ही बनाता है. Ensure that training sessions for professionals who work with people with disabilities are uniform. मतलब एक समान, ऐसा नहीं हो कहीं और किसी तरह का प्रशिक्षण चल रहा है, कहीं और किसी तरीके का चल रहा है. To establish minimal education and training requirements for various categories of professionals and workers who work with persons with disabilities. मतलब ये सुनिश्चित करता है, स्थापित करता है कि कम से कम ये तो मिनिमम उनकी एजुकेशनल और ट्रेनिंग रिक्वायरमेंट होगी जो कि इन लोगों के साथ काम करते हैं. To uniformly control these criteria in all training institutes across the country, recognize institutions, organizations and universities that offer master's degree, bachelor's degree, PG diploma, diploma or certificate programs in the subject of disability rehabilitation. मतलब जितनी भी संस्थाएं हैं, जितने भी संगठन हैं, जितने भी विश्वविद्यालय हैं जो कि डिसेबिलिटी रिहैबिलिटेशन के सब्जेक्ट में डिग्री या सॉरी मास्टर्स डिग्री या बैचलर्स डिग्री या पीजी डिप्लोमा या डिप्लोमा या सर्टिफिकेट प्रोग्राम चलाते हैं, उन सबका रिकॉग्निशन आरसीआई से ही होता है. या आप कह सकते हैं आरसीआई का उद्देश्य है उनको रिकॉग्निशन देना. To boost rehabilitation and special education research, to maintain a CRR, ये बात हो गई. To collect data on education and training in the field of disability rehabilitation from Indian and international institutions on a regular basis. मतलब उसको डेटा भी संग्रह करके रखना है, आंकड़ों का संग्रहण करना है कि जितने भी लोग डिसेबिलिटी रिहेबिलिटेशन में काम कर रहे हैं, मतलब इंडियन और जितने भी इंडियन और इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं उनकी एजुकेशन और ट्रेनिंग का डेटा इकट्ठा करें. और इनकरेज कंटिन्यूअस एजुकेशन इन द फील्ड्स ऑफ रिहैबिलिटेशन एंड स्पेशल एजुकेशन थ्रू पार्टनरशिप विद डिसेबिलिटी रिलेटेड ऑर्गेनाइजेशंस. और भी जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो इस तरीके का काम करते हैं उनके साथ पार्टनरशिप एस्टैब्लिश करना. इसके अलावा जितने भी वोकेशनल रिहैबिलिटेशन सेंटर हैं उनको मैन पावर डेवलपमेंट सेंटर के रूप में रिकॉग्नाइज करना. नेशनल इंस्टीट्यूट्स एंड एपेक्स इंस्टीट्यूशंस ऑन डिसेबिलिटी शुड बी रिकॉग्नाइज्ड एज मैन पावर डेवलपमेंट सेंटर. और अंडर द मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस एंड एनवायरमेंट टू रजिस्टर पर्सनल वर्किंग इन नेशनल इंस्टीट्यूट्स एंड एपेक्स इंस्टीट्यूशंस ऑन डिसेबिलिटी. यानी कि सामाजिक न्याय और एम्पावरमेंट का जो मंत्रालय है
उसके अंदर का जितने भी लोग इस तरीके के इंस्टीट्यूट्स और एपेक्स इंस्टीट्यूशंस में काम कर रहे हैं उन सबको रजिस्टर करना ठीक है। अच्छा कौन कौन से लोग हैं जो आरसीआई के अंदर जिनको एक्रेडिटेशन के लिए वो अप्लाई कर सकते हैं, अ लिस्ट ऑफ प्रोफेशनल्स विद द ऑर्गेनाइजेशन कैन इजीली अप्लाई फॉर एक्रेडिटेशन अंडर दिस काउंसिल। द लिस्ट इंक्लूड्स ऑडियोलॉजिस्ट हैं जैसे जो हियरिंग इम्पेयरमेंट्स को हेल्प कर सकते हैं, स्पीच थेरेपिस्ट हैं, रिहेबिलिटेशन वर्कशॉप मैनेजर्स हैं, ऑर्थोटिस्ट हैं, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हैं, क्लिनिकल फिजियोलॉजिस्ट हैं, रिहेबिलिटेशन सोशल वर्कर्स हैं, रिहेबिलिटेशन काउंसलर्स हैं, मतलब इतने तरीके के लोग आरसीआई के अंदर उनको एक्रेडिटेशन मिल सकता है, उनके लिए उनको अप्लाई करना होगा। आरसीआई हैव द ऑब्जेक्टिव ऑफ मेंटेनिंग द स्टैंडर्डाइज्ड ट्रेनिंग शेड्यूल फॉर स्पेशल पीपल कमिंग अंडर दिस सेक्शन। The professionals involved in making the mentally and physically challenged person better and organized are working hard under RCI. मतलब RCI के अंतर्गत लोग बहुत काम कर रहे हैं कि mentally और physically challenged people जो हैं वो better feel कर सके, और इसके लिए organization के लिए RCI बहुत काम करता है। अच्छा open और distance learning program भी RCI चलाता है। The council is mandated to provide quality education to professional or personnel in the field of disability rehabilitation and special education. मतलब काउंसिल ये जो परिषद है मैंडेटरी है उसके लिए कि वो इस तरीके के प्रोफेशनल और पर्सनल को क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड करे जो कि डिसेबिलिटी रिहेबिलिटेशन या विशिष्ट शिक्षा के क्षेत्र में कार्य करते हैं। तो ये क्या करता है, इन ऑर्डर टू ब्रिज द गैप बिटवीन डिमांड एंड सप्लाई, मतलब हमारी मांग बहुत ज्यादा है और हमारी सप्लाई उस तरीके से कम है, ह्यूमन रिसोर्स हम कम ट्रेन कर पाते हैं जो कि पीडब्ल्यूडी के संग डील कर सके। तो इसके लिए आरसीआई ने एक ओपन एंड डिस्टेंस लर्निंग प्रोग्राम भी चलाया है 2008 से, इन कोलैबोरेशन विद डिफरेंट स्टेट ओपन यूनिवर्सिटीज, सेंट्रल यूनिवर्सिटीज एंड वेरियस डिसेबिलिटी स्पेशलाइजेशन, मतलब विभिन्न राज्य आपके जो विश्वविद्यालय हैं केंद्रीय विश्वविद्यालय और बहुत सारे वेरियस डिसेबिलिटी स्पेशलाइजेशन के कोलैबोरेशन से 2008 में स्टार्ट किया गया। बी एड स्पेशल एड प्रोग्राम थ्रू ओडीएल मोड ऑफ 2.5 ईयर्स ड्यूरेशन आर बीइंग कंडक्टेड एट फ्यू स्टेट ओपन यूनिवर्सिटीज और सेंट्रल यूनिवर्सिटीज। कुछ जो आपके ओपन मुक्त राज्य विश्वविद्यालय और केंद्रीय विश्वविद्यालय हैं वो इस तरीके का 2.5 साल का बीएड स्पेशल एजुकेशन का प्रोग्राम थ्रू ओडीएल मोड चलाते हैं। ठीक है, तो ये रहा आरसीआई का पूरा ताना बाना, यानी कि जैसे बीसीआई है आपके लॉ के फील्ड में, बार काउंसिल ऑफ इंडिया, मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया है, उसी तरह से आरसीआई है रिहेबिलिटेशन काउंसिल ऑफ इंडिया। तो जितने भी प्रोफेशनल्स डिसेबिलिटी रिहेबिलिटेशन और स्पेशल एजुकेशन के क्षेत्र में काम कर रहे हैं उनको रिकॉग्निशन देना, उनको ट्रेनिंग करना, उनका सिलेबस स्टैंडर्डाइज करना, हर तरीके के काम की जिम्मेदारी आरसीआई की है जो कि 1992 या आप कह सकते हैं स्टैट्यूटरी बॉडी 1993 में बनी और तब से ये काम कर रही है। ओके तो आपके कोर्स में है, इन जनरल भी हमको पता होना चाहिए कि इतना काम स्पेशल एजुकेशन के क्षेत्र में चलता है, इंक्लूसिव एजुकेशन में चलता है, कैसे कैसे इंडिया ने कहाँ कहाँ साइन किया है जिसकी वजह से वो ये पॉलिसीज बनाती है ना। सो थैंक यू एंड डोंट फॉरगेट टू लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल एक्सप्लोर एजुकेशन, डन फ्रॉम माय